दोस्तों, क्या हवा में उड़ रहे फाइटर जेट में भी अपनी स्पीड कम करने के लिए ब्रेक्स होते हैं? और होते हैं तो वो कैसे काम करते हैं, आइए जानते हैं। देखो, फाइटर जेट की स्पीड कंट्रोल करने के लिए बहुत ही अलग प्रकार के ब्रेक्स होते हैं जिन्हें एयर ब्रेक्स कहते हैं। फाइटर जेट को लैंड कराने या दूसरे किसी कारण से फाइटर जेट की स्पीड कम करनी होती है तो उस समय स्पॉइलर या फिर एयर ब्रेक का प्रयोग किया जाता है। और जैसे एयर ब्रेक का प्रयोग करते हैं, यह एयर ड्रैग को बढ़ा देते हैं जिससे फाइटर जेट की स्पीड कम हो जाती है।